दोस्तों, अगर आपको बहुत पुरानी खांसी है और आपको सर्दी हो गई है और कई सारी दवाओं के बाद जा ही नहीं रही है, तो आप ऐसे किराना स्टोर से एक हल्दी की ऐसी स्टिक ले आओ। ये हल्दी है लेकिन पाउडर फॉर्म में नहीं है, स्टिक फॉर्म में है। ऐसे आपको बहुत आसानी से आपके नज़दीकी किराना स्टोर में मिल जाएगी। और मोटर एंड पेस्टल में डाल के इसके ऐसे छोटे छोटे टुकड़े कर लीजिए आप। और एक समय पे एक टुकड़ा मुंह में रखना है आपको, और उसको पिपरमिंट की तरह आपको मुंह में रखना है। उसको निगलना नहीं है, चबाना नहीं है, और जब तक वो पिघल ना जाए तब तक मुंह में रखना है। और आप मानेंगे कि 24 घंटे के अंदर आपकी सर्दी और खांसी दूर हो जाएगी। ये बहुत ही इफ़ेक्टिव है। मैंने अपने आप पे बहुत बार ट्राई किया है, तो आप ये ज़रूर ट्राई कीजिए। और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो मेरी चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब कीजिए और सामने खड़े बेल आइकन को दबा दीजिए। थैंक यू।